गणपती बाप्पा अंकुल पीछे पांडे पीछे ना नंबर कैसे सेक्सी है थोड़ा सा पीछे आ जाओ ना यार तुम एक नंबर है भाई जगह मिलेगा गाइस पीछे सदा पीछे है ना वीडियो मिल रहा है भाई यहाँ पर देखो कांग्रेचुलेशन भाऊ समोर हमारा पण एक राउंड द्या हाँ ले लो कितना बजे Congratulations, sir. इंजन भी नहीं है मतलब पेट्रोल अपने को भरना पड़ेगा थोड़ी सी जगह दे दो थोड़ी सी पेट्रोल भरना पड़ेगा नहीं अपने को एवरेज है ना गोवा जाते समय अगर अपन ने प्लान किया तो कॉन्ट्री करेंगे ये मेरी तरफ से पेट्रोल है दादा एक अंकुर गाइस उस साइड आ जाओ सामने आ जाओ वो साइड आ जाओ गाइस सामने आ जाओ सामने सब लोग एक सेकंड गाइस वन मिनट अंकुर ये पीछे तुम्हारे बाल है पीछे आओ तुम लोग तो मिले बाल है तो आएगा ही ना आप लोग थोड़ा पीछे हो जाओ ना थोड़ा सा पीछे हो जाओ आराम से थोड़ा पीछे हो जाओ ऐसे 1 2 3 ऑन द काउंट ऑफ 3 वी पॉप इट पीछे किसके पास है आप सामने ये पीछे लेना था आपको पॉपर्स किसके पास है ऑन द काउंट में सर मुझे टाटा में भेजना है रेडी 1 2 हम लोग दे देंगे अरे इसको इधर आपका कैमरा पे क्या बात